ਥੋੜਾ ਸ਼ਾਰਟ ਵਲੌਗ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਸੋ ਦੈਟ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪਡੇਟ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਨਾ ਵੱਜੇ। ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ, ਹੈਲੋ, ਸਲੋ ਮੋਸ਼ਨ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸਾਡਾ ਵਾਈਫਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਵਲੌਗ ਮੈਂ ਕੀ ਪਾਣਾ। ਹੈਲੋ ਐਵਰੀਵਨ, ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਐਡਿਟ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ। ਮੈਂ ਵਲੌਗ ਕਰੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਮੈਂ ਮੁੱਕੀ ਮਾਰਨੀ ਸੀ ਇੱਕ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮਾਰਤੀ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਵੱਜਣੀ ਆ। ਮਰ ਜਾ, ਕਰਦੇ ਬਾਂਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦਾ। 12:12 ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੌਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਰਾਤੀ। ਸੋ ਹੈਲੋ ਐਵਰੀਵਨ, ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਮਾਈ ਚੈਨਲ, ਐਂਡ ਜੋ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਏ ਆ, ਆਹ ਚਿਹਰਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਵੇਖਿਆ, ਪਲੀਜ਼ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ, ਔਰ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਏ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਯਾਰ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਇੱਦਾਂ ਸਮ ਅਰਾਊਂਡ 53-54% ਲੋਕ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਬਾਕੀ ਮਤਲਬ 48-47% ਲੋਕ ਸਿਰਫ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ। ਮਤਲਬ ਯਾਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਬੂਸਟਅਪ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਕਿ ਆਈ ਐਮ ਡੂਇੰਗ ਸਮਥਿੰਗ ਗੁੱਡ, ਔਰ ਐਨੀਵੇ ਜੋ ਵੀ ਆ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ ਅਗਰ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਦੈਨ ਇਟਸ ਓਕੇ ਯਾਰ, ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਨਾ ਕਰੋ ਫਿਰ। ਓਕੇ, ਸੋ ਅਪਡੇਟ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਕਿ ਵਲੌਗ ਪੂਰਾ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸੀ ਸ਼ੋਰੂਮ ਪੂਰਾ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਫ਼ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਸੈੱਟ ਮਤਲਬ ਹੋਣਾ, ਕੱਪੜੇ ਰੱਖਣੇ ਆ, ਉਹ ਮੰਮਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਰੱਖਾਂਗੇ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਉਸ ਰੂਮ 'ਚ, ਔਫਕੋਰਸ, ਅਤੇ ਸਫਾਈ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਦਿਖਾਵਾਂਗੀ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ। ਬਟ ਹੁਣ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰਿਵਿਊ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਹੈਗੇ ਮੇਰੇ ਪਤੀ ਦੇ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹਲੇ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂਗੀ ਤਾਂ ਰਿਵਿਊ ਦੇਣਾ ਸਹੀ ਸਹੀ, ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਪੁੱਛੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਘੈਂਟ ਬਣਿਆ। ਓਨੈਸਟ ਰਿਵਿਊ ਦਿਓ ਕਿ ਸਾਫ਼ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਟੀਵੀ, ਬਹੁਤ ਘੈਂਟ, ਐਂਡ ਕੋਕਾ, ਗਾਡਰ, ਸੀਮੈਂਟ, ਰੇਤਾ, ਬਜਰੀ, ਲੈਂਟਰ, ਲੈਂਟਰ ਨਿਰਾ ਹੀ ਲੈਂਟਰ। ਮੇਰੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਤੇ ਹੋ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ, ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿਓ, ਕੁੜੀ ਨੇ ਨਵਾਂ ਫੋਨ ਲਿੱਤਾ ਹੈ। ਵਿੰਟਰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਮੋਸਟਲੀ ਕੀ ਹੋਤਾ, ਜਬ ਵੀ ਹਮ ਵਿੰਟਰ ਸਟਾਰਟ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਯਹੀ ਸੋਚਤੇ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਇਸ ਬਾਰ ਕੌਨ ਸਾ ਅੱਛਾ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ਰ ਲਈ, ਜਿਸ ਸੇ ਹਮਾਰਾ ਫੇਸ, ਹਮਾਰੀ ਬੋਡੀ, ਸਭ ਕੁਛ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ ਰਹੇ। ਐਜ਼ ਯੂ ਆਲ ਨੋ, ਜੋ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਸੇ ਜੁੜੇ, ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਪੇ ਐਕਨੇ ਹੋ ਜਾਏ, ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਪੇ ਬੰਪਸ ਹੋ ਜਾਏ, ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਪੇ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਗਰਮੀਆਂ ਹੋ, ਸਰਦੀਆਂ ਹੋ, ਮੁਝੇ ਆਪਣਾ ਫੇਸ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ ਰੱਖਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਡੋਂਟ ਕੇਅਰ ਅਬਾਊਟ ਐਨੀ ਅਦਰ ਥਿੰਗ, ਬਟ ਫੇਸ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ ਰੱਖਣਾ ਮਸਟ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਈਟਾਮਿਨ ਸੀ ਨਰਿਸ਼ਿੰਗ ਕੋਲਡ ਕਰੀਮ। ਐਂਡ ਦ ਬੈਸਟ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਿਸ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ਰ, ਇਹ ਮਾਈ ਸਕਿਨ ਕੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ ਰੱਖਣੇ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਈਵਨ ਗਲੋ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸੇ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਕੇ ਰੱਖਤਾ ਹੈ, ਵਿਦਾਊਟ ਕ੍ਰੀਏਟਿੰਗ ਐਨੀ ਗਰੀਜ਼ੀ ਲੁੱਕ, ਔਰ ਵੋ ਜੋ ਚਿਪ ਚਿਪ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੈਵੀ ਸਾ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ ਹਮਾਰੇ ਫੇਸ ਪੇ ਆਤਾ ਹੈ, ਵੈਸਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਮਾਈ ਸਕਿਨ ਪੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਈਟ ਵੇਟ ਹੈ। ਕੰਟੇਨ ਵਾਈਟਾਮਿਨ ਸੀ, ਹਨੀ, ਓਲਿਵ ਓਇਲ ਐਂਡ ਔਰਗੈਨਿਕ ਲੈਮਨ ਓਇਲ। ਐਂਡ ਗਾਈਜ਼, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇੰਡੀਆਜ਼ ਫਸਟ ਮੇਡ ਸੇਫ ਕਰਾਫਟਿਡ ਕੋਲਡ ਕਰੀਮ ਪੈਕਡ ਵਿਦ ਦ ਗੁੱਡਨੈਸ ਆਫ ਨੈਚੁਰਲ ਇਨਗਰੀਡੀਐਂਟ। These cold creams are dermatologically tested, free of harmful chemical, quickly absorb and gives you natural moisturized glowing skin. जब भी आप अपना ऑर्डर प्लेस करते हो, मामा अर्थ आपके ऑर्डर को स्ट्री के साथ लिंक कर देता है जो उन्होंने आपके ऑर्डर के कारण प्लेस किया होता है, सो दैट इन फ्यूचर आप कभी भी जाके अपना वो ट्री देख सको कि वो कहाँ पे प्लांट हुआ है। सेकेंडली, मामा अर्थ 2025 तक एम करते हैं 1 million ट्री लगाने के लिए। अगर आप लोग इस चीज़ में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो मामा अर्थ की वेबसाइट या मामा अर्थ के ऐप से ही ऑर्डर प्लेस करें। प्लस मामा अर्थ का ऑफिशियल ऐप आ चुका है फॉर iOS एंड एंड्रॉयड। अगर आप लोग डायरेक्ट वेबसाइट या ऐप से बाय करते हो तो आप मेरा ही कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं, आप लोगों को अच्छा खासा 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड अगर आप लोग अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और नायका से बाय करते हो तो उसमें कूपन कोड अप्लाई नहीं होता। मोस्टली मुझे लोग कहते हैं कि मैम आपका कूपन कोड नहीं चला, तो गाइज़ वो सिर्फ ऐप और वेबसाइट पर ही वैलिड है, कूपन कोड यहाँ पर है, और अपना ऑर्डर ज़रूर प्लेस करें। Good morning everyone. So guys,
फाइनली जिस दिन का मुझे काफ़ी टाइम से वेट था, शोरूम ऑलमोस्ट सेट हो चुका है। बट मैं प्लान कर रही हूँ शोरूम टूर करने का, बट अभी कुछ कुछ चीज़ें रहती है, जैसे इस वॉल पे एक लाइट रहती है, मेरी मेन चेयर रहती है, एंड अभी हम कर रहे हैं कपड़े सेट सारे शोरूम के, थोड़ा सा ऐसे दिखा सकती हूँ। बट जब भी पूरा सेट हो गया उसके बाद मैं टूर का 100% करने वाली हूँ, एंड आई एम सो एक्साइटेड। और अपडेट ये है कि ये वो जगह है जहाँ पे बैठ के मेरी अपकमिंग सारी वीडियोज़ आएंगी। एंड जो लोग मुझे काफ़ी टाइम से कह रहे थे मैम आप व्लॉग नहीं कर रहे, ये नहीं कर रहे, तो रीज़न यही था कि मैं सिटिंग वीडियोज़ करना चाहती हूँ, कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग है, तो उसके लिए मुझे एक सही जगह चाहिए थी, एक स्टूडियो चाहिए था, एंड दिस इज़ लाइक 50% ऑफ माई शोरूम एंड 50% माई। इन शॉर्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट आने वाला है, यहाँ पर पूरा फोटोशूट वॉल बनेगी एंड आई एम सुपर एक्साइटेड। अभी हम लोग फटाफट बाकी सब कुछ सेटलमेंट करने वाले हैं, कबूत सारी खोली हुई हैं वहाँ पर नीचे, गर्मियों वाली कलेक्शन पूरी सेट हो रही है, ये ऑलमोस्ट गर्मी वाली कलेक्शन, एंड देन उसके बाद हैवी कलेक्शन स्टार्ट हो जाएगी। बट यार आई एम सो इन लव विद दिस प्लेस, मेरा ड्रीम सच हो रहा है, वो वाला सिचुएशन है मेरे साथ इस टाइम, एंड मैं इमोशनल हूँ, छोड़ो। एंड यहाँ पे जहाँ मैं गई थी ना फोटोशूट वॉल आएगी वो यहाँ आएगी जहाँ इस टाइम पूरी पड़ी है, यहाँ पे यहाँ पे एक नियॉन लाइट मैं सोच रही हूँ यहाँ पे बिरसा बाय मिसेस तो, और यहाँ पे मेरी मेन चेयर आनी है वो भी अभी तक नहीं आई, एंड गॉड नोज़ वो कब आएगी, वो एक सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है इस जगह पे। तो इधर वार्डरोब सेट हो रही है और बाहर जसमीत आज संडे का फुल यूज हो गया था। जय आपको कैसा लग रहा है? जय ने मैंने कहा मम्मी मेरी चप्पल जो डेग गई तो मैं सोटती सोटो ना मेरे मुंह तेरा बजे चीज़ तेरे चप्पल ना टूट जाने वाह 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 इधर यार काला तो कितने हैं सोटे जय ठीक है और कहेंगे तुम्हारा। तो इट्स 4:45 राइट नाउ, थोड़ी जी ब्रेक लेती है नहीं क्या, पहले टी टाइम करिए अपना, तो चाह मैं बनाई है, एक मिनट मैं एक्सप्लेन कर दी कि वो जो पैन पिया है ना चाह का वो नॉर्मल चाह बन रही है, तो आ जी चाह बन के हटी है, आई डोंट नो मैं खा सकूंगी इन्हें नहीं खाई जानी, ए पिंक कलर की देसी चाह वा, ए साफ हो गया हाँ हो गया मुद्दा मार दे बाद इधर शुरू को जय और महक दोवें इतने ऐसी तैसी हो गई है, सो मैं और मम्मी वास्ते देसी चाह बनी हाँ, इन्हें नॉर्मल चाह बन रही है, साढ़े सारे बच्चों वास्ते जसमीत मैगी बना रहा, जसमीत बच्चों से नहीं आते है ना, उन्होंने कहा कि बच्चों वास्ते मैगी बनाते अं सारे बच्चे जाते हैं और बच्चे बना खाओ आ जाओ आ जाओ आओ डेढ़ दिन डेढ़ दिन नहीं है डेढ़ साल मैं भी कहूँ डेढ़ दिन छोटा है तो इतना छोटा मैं चार भी हो सकते हैं, तो ऐ दोनों साढ़े नाल पूरी पूरी मदद करा रहे हैं, यदि ही चप्पल छुट्टी सी उन्हें बड़ा मजा आया मैंने बहुत आया ओपी ब्रो आया, वो पिंक कलर दी चाची जी मैं गल जाई जय फड़ो दे आए मम्मी नो तो मेरी भी उधर रखो मैं आ रही दो चम्मच क्या मम्मा ने दो चम्मच उन्होंने दो चम्मच मतलब दो चम्मच मैगी की मंगी है दो चम्मच मैगी पा के दे देने नहीं रहन दो उन्होंने दो चम्मच मैगी पा देनी ये पार्टी हो रही है yes. सब अलग अलग तरीके से खा रहे हैं ओके गाइस यू एंजॉय बाय आ रहे तुम लोग उधर आप कुर्सी ला दो मुझे वो वाली प्लीज ओके फाइन कैचअप ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है हुँ?
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੱਚ ਪੱਚੀ ਹੋ ਗਈ ਇਹਦਾ। ਟੂ ਲੇਟ, ਬਾਹਰ ਅੰਧੇਰਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਐਂਡ ਸਭ ਕੁਝ ਸੈਟਲ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਹਾਲੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਜਿਸ ਮਹੀਨੇ ਸੋਚਿਆ ਆ ਕੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੈ ਨੇ ਨਿਊ ਫੋਨ ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੈਟਸ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਗੋਲਡਨ ਕ੍ਰਸ਼। ਐਂਡ ਮੈਂ ਬੜੀ ਹਰੀ ਜਿਹੀ ਸ਼ਾਰ ਲਿੱਤਾ, ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਥੱਲੇ ਵੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਾਵਾਂ ਐਂਡ ਬਾਕੀ ਦਾ ਆ ਕੇ ਸ਼ੋਰੂਮ ਦੇ ਹਾਲੇ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਇੱਕ ਪਰਫੈਕਟ ਟੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਯਾਰ, ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਵੇਟ ਕੀਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ। ये आपकी नहीं है। Oh, that's so sweet. Thank you. Actually, क्रीम रोल के बिना जसमीत का चीट कंप्लीट नहीं हो सकता। जय एक छोटी सी बाइट। ले लो। ਜਦੋਂ ਕਿ ਨਿਮਰੋ ਲਈ ਘਰ ਜਾ ਖਾਣੇ ਤੇ ਗੱਡੀ ਦੀ ਛੱਲਰ ਬੜੇ ਜਾਣੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੌਫਟੀ ਦੇ ਡਰਿੰਕ ਪੀਨੇ। ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ, ਹੈਲੋ, ਔਰ ਮੈਂ ਗਾੜੀ ਕੀ ਚਾਬੀ ਵਹੀਂ ਛੋੜ ਆਇਆ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹ ਸੌਰੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਵਿਕਟ ਉੱਡ ਗਈ। ਬਾਏ ਸਿਪ, ਲੈ ਲਾ ਚਲ ਬਾਏ। ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਡਰਾ ਤਾ थोड़ी-थोड़ी रह जाती, फिर मन करता यार ये भी कर लेते हैं, ये भी कर लेते हैं। एंड इस टाइम मैं जहाँ खड़ी हूँ मेरी अपकमिंग वीडियोस इसी जगह पे आएंगी। मे भी थोड़ा बहुत यहाँ कुछ चेंजेस आ सकते हैं बट सब कुछ यहीं से शूट होगा। एंड आई एम सुपर एक्साइटेड। और अभी भी जो मेस है मैं इसे क्लीन करूँगी एंड उसके बाद मैं सोने जाऊँगी। अभी भी बहुत ज़्यादा काम है। और अगर आप लोगों ने ये नोटिस किया होगा कि मैं आई गेस कुछ पीछे एक या दो व्लॉग से ज़्यादातर नाइट शूट में ही होती हूँ, तो मतलब पूरा दिन क्या होता है साफ़ सफाई में निकल जाता है, तो मुझे तो क्या चेंज करना, मैं रात को नहा के सो लेती हूँ। तो जैसे अभी मैं जब गई थी लास्ट तो मैंने नहा के चेंज किया, क्योंकि पूरा दिन बट कल होप फॉर द बेस्ट, लाइक होप फॉर द बेस्ट। मैं सुबह से इसीलिए मतलब मैं अपना ही सारा काम भी खत्म कर रही हूँ कि सुबह से जस्ट मैं तैयार होंगी और मे बी कल से मैं चूड़ा भी पहनूंगी। ओवर एक्साइटेड हूँ आई नो, कमेंट्स में मत कहना यू आर डूइंग ओवर एक्टिंग एंड ओवर एक्टिंग की दुकान, बट इस टाइम मैं एक्चुअली बहुत ज़्यादा ओवर एक्साइटेड हूँ। कल से मैं कंप्लीट रेडी होके बैठूंगी। अभी क्या है जो वो क्या ही बता सकती हूँ, नहीं बता सकती, दिखाई नहीं सकती हूँ मैं, मतलब समझाना ही नहीं आएगा मुझे। एनीवे जब होम टूर सॉरी जब शोरूम टूर दूंगी तब मैं आपको एक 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 चीज़ इजीली एक्सप्लेन करूँ। हुई इस टाइम कौन हॉर्न मार रहा है। तो या अभी मैं ये सब शुरुआत करूँ और आई एम हैप्पी विद दिस प्लेस। सो प्लीज़ गाइस अगर कमेंट्स में कुछ लिखना है तो अच्छी अच्छी ब्लेसिंग्स लिखना कि शोरूम में लाइक हमारा बिजनेस अच्छा अच्छा ग्रो हो। आई एम सुपर एक्साइटेड एंड आप लोगों की विशेज़ हमारे साथ ऑलवेज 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 रहेंगी। एंड अगर आप लोगों ने वर्षा को अभी तक फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ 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 पहले वर्षा को फॉलो कर लो और अच्छे अच्छे डिज़ाइंस आप मेरे साथ शेयर भी कर सकते हो, मुझसे पूछ भी सकते हो कि ऐसे मतलब यार देखो मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट में बताती हूँ मुझे कैसे कस्टमर पसंद है। एक होता है ना कि हमें कैसा बंदा पसंद है जिससे हम अपनी ड्रेस डिज़ाइन करें, मुझे ऐसे कस्टमर पसंद है जो अपनी क्रिएटिविटी आगे लाना चाहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास जो लड़कियाँ आती हैं कई बार ऐसे मैंने पिंटरेस्ट पे देखा है मुझे ऐसा ही चाहिए ओके, तो आई लव दैट कि वो लोग इस तरीके का एफर्ट डालते हैं उस चीज़ में कि हाँ मुझे कुछ ऐसा चाहिए, रेदर देन वैसे लोग हाँ जी दिखा दो भाई। मैम आप शॉप पे नहीं आए हो, मैं डिज़ाइन करके दे सकती हूँ चीज़, तो मुझे अच्छा लगता है अगर आप ऐसे आके खुद कुछ अपना डिज़ाइन लाओ, मुझे आइडिया होगा कि आपका टेस्ट है क्या। ओके मेन क्या होता है, मुझे आपका टेस्ट जानना है, मुझे आपके बारे थोड़ा पता लगेगा तो मैं उस चीज़ को और अच्छे से क्रिएट कर पाऊँगी।
जो लोग सूट्स बनाते हैं या डिज़ाइनिंग फील्ड में हैं वो लोग इस चीज़ को अच्छे से रिलेट कर पाएंगे, अदरवाइज आप लोग बोर हो गए। सो एनी वेज मैं ये सब साफ करूँ एंड बाकी हम बातें फिर कभी। मॉर्निंग गाइज, देयर इज अपडेट। यह साडा जो गार्डन है यह पूरा ऑर्गेनाइज हो चुके हैं। अगर तुम पिछली फोटोज देखी होगी तो इन्ना वधिया नहीं होगा, तो इतने कर लेंगे है ना, सोना आ रहा है। चलो सो अज के मॉडल साढ़े, चलो आंटी चुप गई तुम नहीं खा पीनी और टैची तो ले जाओ वीरो। रुको मैं रखवा ली, कार भी नहीं लिया। चलो शाबाश, रोल लैन गया तुम तो भेजा वा हूँ लगा होया। ओह आ गया जी, आ गया जी, कि स्लो मोशन जा रहे हैं। बाय, हैव फन। मैं नहीं पास आना, अच्छा इधर आओ। Yes. ओ अंदर ना तेनु एक्टिवा दे के भेज दी बस स्टैंड। आ गया बेचारा, आ तो देखो किधर है। मैं कई बस स्टैंड दी जेडी बैक साइड है ना, ओथे आई। ठीक है, आ तो देखो किधर है वो। डुलना नहीं जाओ, डुल गई थोड़ा। काय होले होले हो रहे 9 रुपए का बन गया नो। थैंक यू। तू नहीं पीना? ना ना, जैकेट पी लो। नहीं नहीं, पी लो तू। आगे मिली फिर। हां जी, बस स्टैंड दी बैक साइड नहीं जेडी। हां, बाय बाय। सवेर का मैं रेडी भी नहीं हुई हुई थी और मैनू ठंड बहुत ज़्यादा लग रही थी, इसलिए मैं ना बड़ी अजीब जी बनी हुई थी, इसलिए मैं कैमरे अगे बिल्कुल नहीं आई। तो आउटफिट हूँ फिर मैं ठंड लगन लग पी, सो मैं अपना कोट भी ऑफ कर लिया, जुत्ती भी चेंज कर ली। बट मैं रील शेयर कर दी हाँ एंड कुछ पिक्चर शेयर कर रही, अब मैं क्लिक कर रही हाँ एंड यही मतलब यार मैं ना इस टाइम की है थोड़ा शॉर्ट व्लॉग कर रही हाँ। शोरूम नहीं दिखाना फिर भी दिख जाता है, तो मैं थोड़ा शॉर्ट व्लॉग कर रही हूँ सो दैट कि तुहानू अपडेट मिलती रहे कि मेरी लाइफ च की चल रहा है। बट थोड़ा जहा होर बिजी हाँ, लाइक सिर्फ थोड़े जे दिन, थोड़ा जहा काम होर रह गया, उस तो बाद मैं टोटली फ्री हो जाऊंगी। तो उद तक तुम मेरी पिक्चर्स इंजॉय करो एंड जिस म्यूजियम जाने लगे मैं इन्होंने कॉफ़ी रेडी कर दा था। All I need is one night in Dubai. Bye. एक्चुअली मैं नवा व्लॉग एडिट करने के चक्कर इतना बिजी हो गई कि मैं व्लॉग शूट करने भूल गई। ये लोग किधर गए? ये लोग जिम तो भी हो आए, एक कर रहे हो? अच्छा, ये लोग जिम तो भी हो आए एंड मैं उसकी एडिटिंग कर रही थी शोरूम से बैठ के, और हूँ मैं आउटफिट चेंज कर रहा हूँ, रोटी बनाने का टाइम हो गया, मॉम कर रही हूँ, तो आई हैव टू डू ऑल छोटे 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 वर्क, बाकी तो सवेरे आके आंटी ने कर ही लेना है। यार बहुत ठंड हो गई है और शोरूम क्योंकि नवी जगह बनी है उत्थे होर ज्यादा ठंड लगती है। अज आई गेस मैं अज नहीं मतलब जो सेकेंड डे वाला पार्ट सारा मैं मिरर से शूट किया है। ओके गाइस, सो असं हम नैक्सट व्लॉग मिलते हैं। आई डोंट नो मैं कितना अपना सारा मैस क्लीयर करा, हले भी बहुत कुछ करने वाला है। तो आई होप तुम लोग समझ सकते हो कि मैं किसी सिचुएशन से जा रही हूँ एंड बहुत वधिया वधिया ब्लैसिंग्स दे। यार मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होंगी जो मैंने काफ़ी लोग लिखते हैं, मैम प्राउड ऑफ यू तुम जो कर रहे हो, यू आर जस्ट हार्ड वर्किंग एंड ऑल एंड ऑल। आई फील सो ब्लेस्ड कि तुम सारे जने मेरे को हो और ताे सारे की वजह नाल मेरा यूट्यूब भी ग्रो हो रहा है, मेरा विरसा भी ग्रो हो रहा है एंड मैं बहुत खुश हाँ। इन शॉर्ट मैं बहुत खुश हाँ एंड चाचा भी खुश है। खुश है, यह दुखी है, यह खुश नहीं है, दुखी बाय बाय।